सो गाइस मैं आपको 125 जो न्यू एडिशन गाड़ी है जो कि बिल्कुल आपको 390 की तरह दिखती है, सेम टू सेम फीचर 390 का है। इसका मैं आपको एग्जॉस्ट साउंड टेस्ट करके दिखा देता हूँ। ये तो इसका एलईडी है, एलईडी आपका डायल है और मैं आपको साउंड सुना देता हूँ, आप देख ही सकते हो काफ़ी लाउड साउंड है। सो ये रहा आपका वॉक अराउंड 125 सीसी का। सो हेडलाइट सेम ही है आपका 390 जैसा, सब कुछ सेम फीचर है। इफ़ आप दूर से गाड़ी खड़ी होकर देखें तो कोई नहीं कह सकता कि ये 390 नहीं है। सेम टू सेम फीचर, बस पावर की कमी है और तो सब सेम है। सो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करो और प्लीज़ सपोर्ट गाइस। बाय बाय, टेक केयर।